सर, धर्मनिरपेक्ष जानते क्या होता है? मैं क्यों कह रहा हूं सिर्फ हिंदू होता है? अभी कुंभ मेला हुआ, 66 करोड़ लोग आए, जात बिरादरी तो छोड़ दीजिए, 50 लाख विदेशी आए। दुनिया में बताइए, कोई आपको गैर मुस्लिम दिखेगा जो कहे मुझे हज की यात्रा करनी है? कोई गैर क्रिश्चियन कहेगा वेटिकन करना है? और अगर वो कह दे तो उससे कहा जाता कन्वर्ट हो जाओ। 50 लाख विदेशी आए, किसी ने कहा गया कन्वर्ट हो जाओ? ये होता है सरपंच संभाव। जय हिंद दोस्तों। और सुनिए, सरपंच संभाव क्या होता है? देखिए इनके नेताओं ने, सुनिए पूरा कर ले, जवाब ले लूंगी। पूरा कर ले। और 2 बच्चों के सवाल भी है, जल्दी। रामचरितमानस के बारे में अनाप शनाप बातें बोली, पुस्तक फाड़ दी। दूसरे धर्म की पुस्तक फाड़े तो सरपंच से जुदा हो जाएगा। ठीक है, ये होती है उदारता। ठीक है, आपको जो करना है करिए।